Here is a poem, The Echoing Green by William Blake. Not B-L-A-C-K, but B-L-A-K-E. William Blake, the poet, the painter from England. The poem begins, The sun does arise. First we discuss the title of the poem, The Echoing Green. The poem talks about the rising of the sun, the beginning of a day. The echoing green means where the green means garden, echoes, जहाँ garden से echoing यानी कुछ खुश कर देने वाली या दिल को सुकून देने वाली आवाज़ें सुनाई देती हों. The echoing green, or we can say easily the scene of a garden. The sun does arise and make happy the skies. सूरज ज़रूर उगता है हर रोज़ अपनी किरणें फैलाने के लिए, and make happy the skies, और उसकी किरणों से from the rays of the sun the skies bloom and make happy the skies. The merry bells ring, और जो merry bells हैं यानी खुशी की घंटियाँ बज उठती हैं to welcome the spring. और ये कब होता है? स्प्रिंग जब आता है. स्प्रिंग का मतलब द सीज़न इन विच द फ्लावर ब्लॉसम, यानी मौसम बहार. टू वेलकम द स्प्रिंग, और ये सब कुछ होता है स्प्रिंग को वेलकम करने के लिए. और वी कैन से दिस दिस पोएम टॉक्स अबाउट द स्प्रिंग. द स्काईलार्क एंड थ्रश. स्काईलार्क इज़ अ बर्ड, a small brown bird, a little bigger than a sparrow. चिड़िया से कुछ थोड़ा सा बड़ा एक बर्ड भूरे रंग का जो कि गाता है. and thrush also is a bird which whose voice is very musical and melodious. The birds of the bush sing louder around. और जब भी ऐसा मौसम आता है फूलों के खिलने का, तब ये बर्ड्स बहुत खुश होकर गाते हैं. sing louder around, चारों ओर इनकी आवाज़ें सुनाई देती हैं, बहुत तेज़ी से ये गाते हैं, ज़ोर से. टू द बेल्स चीयरफुल साउंड, और जो बेल्स हैं चीयरफुल साउंड निकलता है उनसे भी. वाइल आर स्पॉट शैल बी सीन ऑन द इकोइंग ग्रीन, और ऐसे खुशनुमा माहौल में हम ऑन द इकोइंग ग्रीन बच्चे भी खेलते हैं, और हमारी स्पोर्ट एक्टिविटीज़ हैं वो भी जारी रहती हैं. बच्चे जो कह रहे हैं कि ऐसे माहौल में जब चारों ओर फूल खिले हैं, पेड़ हरे भरे हों और बादल हों आसमान में छाए हुए, ऐसे मौसम में बच्चे भी खूब एंजॉय करते हैं. वी कैन सी इन दिस पिक्चर हियर इज़ अ कपल. पेरेंट्स आर सिटिंग, दे आर वॉचिंग देयर चिल्ड्रन प्लेइंग इन द ग्राउंड. द चिल्ड्रन आर क्वाइट हैप्पी, दे आर एक्साइटेड, दे हैव इंटरेस्ट इन प्लेइंग विद देयर sports and game. Well, old John with white hair. Old John here is a person with whose hair are grey. Generally we do not say white hair. Remember, generally we say, for example, my uncle has grey hair. Grey hair का मतलब यहाँ पर सफ़ेद बाल होता है. Generally we do not say white hair because this is a poem. So in poetry we can use this kind of wordings, and there should not be so much boundings of grammar also. So it can be said that white hair. Old John with white hair does laugh away care. और वो भी बहुत तेज़ी से ठहाका लगाते हंसते हैं. ऐसा जॉन करते हैं. It is not suggested to laugh loudly. Sitting under the oak tree among the old folk, they laugh at our play. और हम बच्चे जब खेलते हैं तो हमारे खेलने की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको देखकर ओल्ड जॉन खुश होते हैं. such were the joys when we all girls and boys, जब ऐसी थी सारी चीज़ें, यानी चारों तरफ खुशियाँ बहार फैली हुई थी और हमारे पेरेंट्स हमें देख रहे थे, खुश थे. ऐसे दिन थे. बच्चे याद कर रहे हैं मेमोरीज़ को. when we all girls and boys in our youth time were seen,
ऑन द इकोइंग ग्रीन, और जब गार्डन हरा भरा हो जाता, लहलहा उठता हरियाली से, तब ऐसी एक्टिविटीज़ हुआ करती थी। और बच्चे जो कि अब बड़े हो गए हैं वो अपनी ओल्ड मेमोरीज़ को रिकॉल कर रहे हैं, याद कर रहे हैं। तो इस तरह से ये पोएम एक नॉस्टैल्जिक एलिमेंट भी रखती है अपने आप में कि यूथ जो हैं वो अपने चाइल्डहुड को रिकॉल कर रहे हैं, उनको याद कर रहे हैं। द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द पोएम, टिल द लिटिल वंस वियरी, और ये कब तक जारी रहता, जब तक जो बच्चे हैं लिटिल वंस वियरी यानी बहुत ज़्यादा थक नहीं जाते, वेरी टायर्ड, नो मोर कैन बी मैरी, और अब उनमें और ज़्यादा खेलने कूदने की ताकत बाकी नहीं रह जाती। द सन डज डिसेंड, अब जो है सूरज भी ढलना शुरू हो जाता है। एंड आवर स्पोर्ट्स हैव एन एंड, और हमारे खेल जो हैं वो भी अपने इख्तिताम को पहुंच जाते हैं, अपनी लास्टिंग को पहुंच जाते हैं। राउंड द लैप्स ऑफ देयर मदर्स, और बच्चे अपनी जो माएँ हैं, मदर्स हैं, उनकी लैप में जाके बैठ जाते हैं। मैनी सिस्टर्स एंड ब्रदर्स लाइक बर्ड्स इन देयर नेस्ट, जैसे कि बर्ड्स भी अपने सिस्टर्स ब्रदर्स के साथ में हैं, अपनी फैमिली में, अपनी मदर अपने पेरेंट्स के साथ में हैं। उसी तरह से बच्चे भी अपने पेरेंट्स के पास में जाके बैठ गए हैं। अब दिन भी ढलना शुरू हो गया है। लाइक बर्ड्स इन देयर नेस्ट आर रेडी फॉर रेस्ट एंड स्पोर्ट नो मोर सीन, अब और एक्टिविटीज़ नज़र नहीं आती हैं खेल की। ऑन द डार्कनिंग ग्रीन, अब डार्कन होता जा रहा है गार्डन। ग्रीन यहाँ पर गार्डन को सिंबलाइज कर रहा है, याद रहे। तो ये मेमोरीज़ रिकॉल की गई हैं पोइट्स के ज़रिए। पोइट ने बताया है कि जब गार्डन में अंधेरा छाने लगता है, यानी दिन भर, पूरे दिन भर खेलने कूदने के बाद, एंजॉय करने के बाद में, अपने पेरेंट्स के साथ में गार्डन में खेलने कूदने के बाद जब दिन ढलना शुरू हो जाता है, तब बच्चे भी अपने पेरेंट्स की लैप में आकर बैठ जाते हैं और सारी एक्टिविटीज़ बंद हो जाती हैं और शाम दिन को अपने आगोश में ले लेती है। So it was the poem by William Blake. The poem tells us about the events of a single day when the sun is out and the children come out to play in the green fields. जब बच्चे green fields में खेलते हैं, the old folk watch and remember their own childhood. और जो आवाम हैं, पब्लिक हैं, वो आम लोग जो हैं सोसाइटी के, वो अपने बचपन के दिनों को याद कर रहे हैं। By the end of the day, the tired children return home and the green is empty again. और बागीचा, गार्डन एक बार से फिर खाली हो जाता है। यूँ भी कहा जा सकता है कि गार्डन की जो हरियाली है, गार्डन की चहल पहल है, वो फूलों से नहीं बल्कि बच्चों से है।